मध्य प्रदेश के सभी इलाकों में मानसून ने दस्तक दे दी। इसी बीच मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे में रीवा, गुना समेत 8 जिलों में हैवी रेन का अलर्ट जारी किया है। आईएमडी से मिली जानकारी के मुताबिक अशोकनगर, दमोह, पन्ना, सतना, मैहर, रीवा और माऊगंज में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। विभाग ने अगले 24 घंटे में 2.5 से 4.5 इंच तक बारिश होने का अनुमान जताया है। भोपाल, इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर, जबलपुर समेत प्रदेश के बाकी जिलों में गरज चमक आंधी बारिश होने की संभावना है। बता दें कि अगले 4 दिन तक पूरे प्रदेश में आंधी बारिश का दौर बना रहेगा। मौसम केंद्र का कहना है कि लो प्रेशर एरिया, 3 साइक्लोनिक सर्कुलेशन और 2 ट्रफ लाइन की एक्टिविटी के चलते प्रदेश में तेज बारिश का दौर शुरू हुआ है। अभी के लिए वेदर अपडेट में बस इतना ही। नमस्कार।